क्या होगा अगर एक सुपरा में फॉर्मूला 1 का इंजन लगा दिया जाए तो? आप ज्यादा सोचो मत, क्योंकि इस बंदे ने ये काम ऑलरेडी कर दिया है। रायन ने एक ब्रांड न्यू सुपरा मार्क 5 का स्टॉक BMW वाला इंजन हटाकर उसमें फॉर्मूला 1 का जेड V10 इंजन फिट कर दिया, क्योंकि रायन को क्रेजीएस्ट ड्रिफ्ट कार बनाना था। और इसी के लिए उसने सुपरा के स्टॉक बॉडी पैनल्स को हटाकर उसमें कार्बन फाइबर की बॉडी पैनल्स लगा दिए। जहां मार्क 5 सुपरा की स्टॉक V6 वाली इंजन मैक्स 7000 RPM तक जाती थी, वहीं अब ये जेड V10 इंजन जो कि फॉर्मूला 1 के कार्स में यूज होता है, वो अब 11000 RPM तक जाती थी और कंबाइंड 730 HP का पावर प्रोड्यूस करती थी, जो कि बहुत ही इंसेन है। और इस सुपरा को आप बेस्ट ड्रिफ्ट कार भी बोल सकते